My name is Justice Nasir Zahid. I'm a former judge of the Supreme Court and chairperson of the Legal Aid Society. Legal Aid Society was set up to provide for the poor and marginalized in our society. And who can be more marginalized and poor than the prisoners themselves? We are working with the Government of Sindh and the Sindh Prisons Department to prevent and control the spread of COVID-19. We've always worked to strengthen governance systems and are now assisting and developing sustainable screening methods. We wish to assist the prisoners and prison staff who are also frontline workers. मेरा नाम हया ईमान जाहिद है. आई एम अ लीगल एम्पावरमेंट प्रैक्टिशनर एंड द एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ द लीगल एड सोसाइटी व्हिच इज ऑर्गेनाइजिंग दिस पीपीई ड्राइव अक्रॉस सिंध प्रिजंस. द ड्राइव has multiple facets to it. We're not just going into prisons to provide immediate direct assistance through gloves, sanitizers, masks and thermal guns, but we're trying to do something very innovative. We're trying to do something very new within the corrections sphere. Sindh has been the first province in the country to update its 1894 statute, the Prison Act. We have a new Corrections Act in place now. Sindh is the first province in the country to have a new prison rules regime. It updated this in May 2020. And so whilst we're entering into the 21st century of correctional management, we wanted to do a disease surveillance strategy and a survey in the prisons, and that's what we're here to do. We're introducing rapid testing to Sindh prisons. We're conducting this assessment to understand what the level of immunity, the prevalence of immunity is, not just within prisoners but also within prison staff. Assalamu alaikum. Mera naam Qazi Nazir Ahmad hai. Main IG Prisons hoon. सिंध में लीगल एड सोसाइटी के साथ एक दिहाई से भी ज़्यादा टाइम हो गया है हमारी पार्टनरशिप का. उन्होंने हमारा हमेशा हमारी मदद की है. हमारी आधी जेल को तकरीबन इन्होंने रिहाई दिलवाई है अपनी लीगल एड फ्राम करके. प्रिजन एक्ट बनाने में, जो करेक्शनल सर्विसेज एक्ट है, उसके बनाने में भी लीगल एड सोसाइटी का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था. और अब जब कोविड आया है तो इन्होंने प्रीवेलेंस रेट चेक करने के लिए सिंध के प्रिजन्स के अंदर इनिशिएटिव शुरू किया है, जो बड़ा ज़बरदस्त. इससे हमें पता चलेगा, डेटा बेस्ड एक हम इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले सकेंगे. मेरा नाम सना शरीफ है और मैं एज़ अ प्रोग्राम मैनेजर काम करती हूँ लीगल एड ऑफिस में और लीगल एड सोसाइटी में. लीगल एड सोसाइटी जो है वो सिंस 2013 से जो है फॉर्म्ड हुई है जस्टिस नासिर असलम जाहिद की सरबराही में. और इस ऑर्गेनाइजेशन का बेसिक मकसद जो है वो कम्युनिटी को, वल्नरेबल सेगमेंट को जो है लीगल एडवाइस खिदमात फराहम करना है. LAS initiated this project and Navan was chosen to deliver the kits. Testing was conducted by Advanced Lab and the strategy was developed by Zahid and Zahid Consultants with international epidemic control expert Mr. Tariq Qadir. The idea behind this was we need to check the prevalence of COVID-19 within the Sindh prisons to protect the inmates, to protect the staff and to protect the medical officers and police officers. And that is why the study has never been done before in Pakistan against COVID-19. COVID-19 की जो SOPs को हम लोगों ने फॉलो किया हुआ है सिंस फरवरी, लास्ट वीक ऑफ फरवरी से करवाया है. और इसकी यही वजह है कि जी जो स्प्रेड का रेशियो है वो हमारे पास इतना नहीं था जितना कि हमारे एक माइंड में था कि जी प्रिजन में, क्योंकि हमारे पास सेलुलर कन्फाइनमेंट का वो नहीं है. हमारे पास बैरक वाइज सिस्टम है और एक बैरक में 20-25 इनमेट्स होती हैं. वैसे तो हमारा प्रिजन जो वुमेन प्रिजन एंड जुवेनाइल अंडर पॉपुलेटेड प्रिजन है, पर फिर भी एक सिनेरियो वो होता है कि जी वो साथ में होंगे एंड जो डिस्टेंस, सोशल डिस्टेंस एंड SOPs को फॉलो करके जो हमारी गाइडलाइन हमारी हायर अथॉरिटीज IG साहब की तरफ से हमें टाइम टू टाइम ये कि मिलती जा रही, उन पर हम लोगों ने बड़ा स्ट्रिक्टली
वे में इम्प्लीमेंटेशन करवाई तो एज अ फ्रूटफुल रिजल्ट एंड पॉजिटिव एक्टिविटी आप लोगों ने जो यहाँ पर हमारे प्रिजन स्टाफ को दी, उसके लिए मैं आप लोगों का स्पेशली नवान लेबोरेटरीज का एंड एडवांस लेबोरेटरी विद द कोलैबोरेशन ऑफ लीगल एड सोसाइटी बहुत ही के शुक्रगुजार हूँ। और ये टेस्टिंग मेरे ख्याल में एशिया की फर्स्ट टाइम इतनी वास्ट उस पर और सिर्फ प्रेजेंट डिपार्टमेंट में ये हुई है, जिसकी एसओपीज भी है कि हम लोग पहले भी फॉलो कर रहे थे, पर ये कि अभी एक रिफ्रेशर कोर्स के तौर पर हमें ये के सामने आ गया है। टूवर्ड्स हमारे जेल ऑफिशियल्स ने ये ट्रेनिंग जो ली है और पैरामेडिकल स्टाफ प्लस हमारे डॉक्टर साहिबान ने, तो इनशाला हमें और भी ये के कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन थी जो हम लोगों ने आज के उस पर लेकर आगे चलेंगे और मजीद ये के बेहतरी की तरफ ये इकदाम ये के उठाएंगे। ये डिस्ट्रिक्ट प्रिजन मलिर 1962 में बना था और उस वक्त इसकी कैपेसिटी 500 लोगों के लिए थी, बढ़ के अभी उसकी कैपेसिटी 1800 इनमेंट्स की है। आज के दिन मेरे पास 5,500 कैदी यहाँ पे कन्फाइन है, जिसमें मोस्ट ऑफ द प्रिजनर्स जो हैं वो अंडर ट्रायल हैं। जी, माई सेल्फ डॉक्टर अविनाश पुंशी एंड आई हैव बीन वर्किंग इन द सेंट्रल प्रिजन एज अ कंसल्टेंट फिजिशियन। मार्च में हमारे पास केसेस आना शुरू हुए थे, एक ही दिन पे जो है हमारे पास सेंट्रल प्रिजन में पेशेंट्स आए थे फीवर विद कफ एंड जो है शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ। वी वर स्क्रीनिंग देम ऑन द बेसिस ऑफ सिम्टम्स के जिसको फीवर कफ है तो उसको हाई रिस्क करके हम जो है आइसोलेट कर रहे थे और उसको PCR टेस्टिंग करवा रहे थे। तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आज ये जो कैंप हुई है लीगल एड सोसाइटी की तरफ से और नवान लैब की तरफ से, इसमें हमें और मज़ीद आगाही मिलेगी और हमें ये पता चलेगा कि जो यहाँ पे या बाहर से जितने भी हमारे पास इन 4 महीनों में आ चुके हैं जो अभी तक हमारे पास यहाँ पे कन्फाइन हैं, तो वो इस मरहले से गुजर चुके हैं या उनको कोई ये COVID-19 जो उनको लगा है और फिर उनको पता भी नहीं चला और वो बीमारी से ठीक भी हो गए हैं, तो इससे हमें बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे और आइंदा फ्यूचर के लिए हमें SOPs को मज़ीद बढ़ाने में और उनको चेक करने में बड़ी मदद मिलेगी। मेरे पास आज की तारीख में 3,300 एंड समथिंग कैदी हैं कराची सेंट्रल जेल में। ये 3 महीने से हमने लॉकडाउन किया हुआ है जेल में, जैसे CM साहब के आर्डर भी थे। चूँकि ये एक्टिविटी जो है प्रिजन कॉन्टेक्स्ट में है, क्योंकि कोरोना के हवाले से प्रिजन रिहैबिलिटेशन के लिए और प्रिजन डिपार्टमेंट को स्ट्रेंथन करने के लिए लीगल सोसाइटी ने अपनी सिस्टर ऑर्गेनाइजेशन जो कि लीगल एड ऑफिस है और जिसका एक बहुत बड़ा ह्यूज एक हिस्ट्री रही है 2004 से प्रिजन कॉन्टेक्स्ट के अंदर काम करने के लिए, उसके साथ मिलकर एक एक बहुत बड़ी मैसिव एक्सरसाइज इंगेज की है कि प्रिजन के अंदर जो है इन्फेक्शन रेट क्या है कोरोना के हवाले से और टेस्टिंग जो है वो स्ट्रेटजी एक डेवलप की जाए इसमें, ताकि प्रिजन जो कि सेफ्टी मेजर्स ले रहा है इस कोरोना की पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स की एक वसी जो है वो तादाद जो है हर प्रिजन की पॉपुलेशन के हिसाब से दी गई है, ताकि हर सुपरिटेंडेंट जो है वो प्रिजन पॉपुलेशन के हिसाब से वहाँ के एक हाइजीन को मेंटेन कर सकें, वहाँ पर एक डिसइंफेक्ट जो है वो प्रिजन के अंदर कंट्रोल करने का सिस्टम बना सकें। ये इनिशिएटिव सिर्फ कराची प्रिजन्स के लिए नहीं है, ये इनिशिएटिव ओवरऑल उन 25 प्रिजन्स के अंदर है जहाँ पर लीगल एड ऑफिस का मैंडेट नहीं भी है। हम चाह रहे हैं कि हम ये पूरे सिंध की प्रिजन्स को जो है इस एक्सरसाइज के तहत स्ट्रेंथन करें।